क्या आप जानते हैं ये कौन सी सब्जी है? ये है सहजन, जिसे इंग्लिश में मोरिंगा कहते हैं। क्या आपको मालूम है सहजन सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद सब्जी होती है। सहजन की पत्ती के 100 ग्राम पाउडर में दूध से 17 गुना अधिक कैल्शियम और पालक से 25 गुना अधिक आयरन होता है। सहजन में संतरे से 7 गुना अधिक विटामिन सी और केले से 3 गुना अधिक पोटेशियम होता है। सहजन में गाजर से 10 गुना अधिक बीटा कैरोटीन होता है, जो कि आंखों, स्किन और रोग प्रतिरोधक तंत्र के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। तो अब से आप भी सहजन को अपने भोजन में शामिल करें